सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने डिवाइस में ब्लूटूथ तो कनेक्ट कर लिए, बट आपको अगर साउंड नहीं आता है ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद भी, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके डिवाइस में, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना है अपने डिवाइस के सेटिंग्स पे। सिंपल आप लोग को ब्लूटूथ वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपने जो भी डिवाइस को कनेक्ट किया है, ठीक है, आप उसकी सेटिंग्स पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे हमने इसकी सेटिंग्स पे क्लिक किया। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा यूज़ फॉर कॉल्स आ रहा है, ऑडियो आ रहा है। अगर आपका ऑडियो डिसेबल है तो सिंपल आप इसे इनेबल कर लीजिए, क्योंकि अगर यहाँ से आपका ऑडियो डिसेबल रहता है तो आपको साउंड नहीं आता है, ठीक है। तो सिंपल आप इस तरीके से यह सेटअप करिए, हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या फिर आपका ये फीचर ऑन है फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है, तो एक बार आप अपने डिवाइस को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर सेकेंड सॉल्यूशन है, आपको जाना है अपने डिवाइस के सेटिंग्स पे, देन आपको रीसेट ऑप्शंस पे जाना होगा, जो कि आपको हर एक स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा, ठीक है। और आपको सिंपल अपने डिवाइस की जो नेटवर्क का सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। नेटवर्क का सेटिंग्स में आपका ब्लूटूथ भी इंक्लूडेड रहता है, जिसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपको जो ब्लूटूथ में नो साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम भी डेफिनेटली फिक्स हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इज़ कवर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।